सूखे पेड़ को कोई पानी नहीं देता, लेकिन जब वो हरा था सब उसकी छांव लेते थे, फल तोड़ते थे, आराम करते थे। पेड़ वही है, जमीन वही है, बस अब वो देने की हालत में नहीं रहा, इसलिए लोग छोड़कर चले गए। कुछ रिश्ते भी ऐसे ही होते हैं, जब तक तुम दे सकते हो लोग साथ रहते हैं, जिस दिन तुम्हें जरूरत पड़ जाए सब गायब हो जाते हैं। याद रखना, जो सिर्फ लेने आए वो रिश्ता नहीं सौदा होता है। इसलिए जिंदगी में फर्क करना सीखो अपने और मतलबी लोगों में, क्योंकि अपने हर हाल में साथ रहते हैं।